Now that we have all of our esteemed guests on stage, let's hear from them. First, I would like to invite Dinesh Bhai to come and enlighten us. બધા કેમ છો? મજામાં? ગુજરાતી સમજો છો? એ ભાઈ હમણાં બોલીને ગયા, મને નથી ખબર. અગર ઉસને ક્યાં બતાયા ને હું મુજબ પતા નહીં થયા, સમજ ગયા ના? ક્યુકે આઈ નોટ ઇંગ્લિશ. આપ બધાને સુપ્રભાત. ચાલશે ને ગુજરાતી? ચાલશે બેન ગુજરાતી? ખૂબ સરસ. બધા લોકો વચ્ચે વચ્ચે મને થોડુંક ખબર પડતી ગઈ ગુજરાતીમાં બોલતા હતા, એટલે મેં બતા રહી હૈ હું કે અગર જો ભૈયાને બતાયા તો મુજબ થોડા બહુ હિન્દી આતા હૈ ઓર પૂરા ગુજરાતી આતા હૈ. એક્ચ્યુઅલી ઇંગ્લિશ મુજબ નહીં આતા હૈ. પહેલે તો મેં સ્કૂલ કે મેનેજમેન્ટ ઓર મેમ કા આભારી હું કે આપ બચ્ચો કો મુજબ મિલને કા મોકા મિલા હૈ. તો એક બાર પહેલે આપકે લિયે જોરદાર તાલી બજા દીધી હૈ. મેમ અબ મેરા ટાઈમ કિતના રહેગા મુજબ બતાએંગે? ઓકે, 10 મિનિટ. 10 મિનિટ. ઓકે ઓકે મેમ. મેં આજ આજ આપ બચ્ચો કે સાથ મેં એક્ચુઅલી મેં એકદમ રિયલ દિલ સે બાત કરૂંગા ઓર જો ભી મેને કિયા હૈ ઓર જે મેં લાઈફ મેં પાયા હૈ વહી મેં આપકો યે ઇસલિયે કે આપ આને વાલે સમય કે બેતાબ બાદશાહ બનને વાલે હૈ. એક્ચુઅલી હમ લોગ નહીં પઢે મગર આપ પઢ રહે ને વો દેખ કે હમે બહોત ખુશી હોતી હૈ ઓર હમ ઇતના દૂરી સે આપકી પાસ આને કા યહી હમારા મોકા હૈ કે હમ અલગ અલગ રાજ્યમાં જાય, અલગ અલગ સ્ટેટમાં જાય ઓર હમ કુછ હમારી પાસ હૈ જો વો આપકો બતાને કે લિયે આયે હૈ. તો મેરા નામ દિનેશ હૈ, આપને સબકો પતા હૈ ઓર મેં ગીર સોમનાથ ડિસ્ટ્રિક્ટ ગુજરાત કે ગીર સોમનાથ ડિસ્ટ્રિક્ટ કે કોડીનાર કે એક છોટા સા વિલેજ મેં મેરા જન્મસ્થાન હુઆ હૈ ઓર 5 ક્લાસ તક પઢને કા મોકા મિલા. ઉસકે બાદ ફેમિલી પ્રોબ્લેમ કે કારણ ઓર મેરા ખુદ કા ભી પ્રોબ્લેમ થા, મુજે લિખના બહોત વો લગતા થા, તો મેં 5 ક્લાસ છોડ દિયા. ઉસકે બાદ છોટે મોટે લેબર કે કામ મેં લગ ગયા ઓર શાદી હોને કે બાદ એક બચ્ચે કા જન્મ હુઆ. ઉસકે બાદ 97 મેં જૈસે બતાયા ભૈયાને માઇક પાંડે સે મુલાકાત હુઈ ઓર પતા નહીં કહાં સે ઇસ ક્ષેત્ર મેં ઘુસ ગયા ઓર આજ મુજબ બહોત ખુશી હૈ કે પૂરે વર્લ્ડ કે લોગ મુજે જાનતે હૈ ઓર જો મેં કામ કર રહા હું વો વેલશાર કન્ઝર્વેશન કા કામ થા. ભૈયાને બતાયા માઇક પાંડે કી વજહ સે ઉસને એક છોટી સી ચિંગારી દી થી. કભી કભી આપકે ભી ટીચર કોઈ છોટી સી ચિંગારી અગર આપકો દે દે, અગર આપ દિલ મેં કસ લેંગે કે નહીં મુજે યે કરના હૈ, તો મેં વિશ્વાસ કી સાથ કહેતા હું, દાવા કી સાથ કહેતા હું, વિશ્વ કી કોઈ તાકાત આપકો નહીં રોક પાએંગી. અબ કુછ ભી એસે હી મેને ભી એક ચિંગારી દી થી. એક બંદા થા કે મુજે યાર કુછ કરના હૈ કરના હૈ. મેં બોલા ક્યા કરના હૈ? બોલ એ પેડ પર કામ કરના સ્ટાર્ટ કર દે. વો આજ PhD હો ગઈ ઓર બોટની કે બચ્ચો કો ખાલી અલગ અલગ કોલેજ મેં જાકે 1 ઘંટે કા 3000-4000 રૂપિયા લેતી હૈ. કુછ ભી હો સકતા હૈ. તો મેં ભી શાસનગીર મેં જીતને ફોરેસ્ટ મેં નયે જો ભરતી હોતે હૈ ઉનકો 2 ઘંટા ટ્રેનિંગ કે લિયે જાતા હું ઓર મેં ભી 2000 રૂપિયા લેતા હું. બહુ સાલ પહેલે એક વાત મેં સોચી હતી, હમારે ગુજરાત મેં એક પ્રોગ્રામ ચાલ રહ્યા હતા, 10th-12th ક્લાસ મેં એક્ઝામ દેતે ઓર કુછ બચ્ચે ફેલ હો જાતે થે તો અપને આપ સુસાઇડ કર લેતે થે, કોઈ પોઇઝન ખા લેતે, કોઈ રિવર મેં જાકે યા તો ડેમ સે ઉપર કૂદ કે મર જાતે થે. એ બહુ ચાલ રહ્યા હતા ઉસ ટાઈમ ગુજરાત ગવર્નમેન્ટ કે સાથ. મેને પૂછા ભાઈ એ તો બહુ ગલત હો રહા હૈ ઓર મેં જો કેમ્પેન સ્ટાર્ટ કિયા વો ભી કેમ્પેન મેં કિયા થા ઓર એક ગુજરાતી મેં હમારા એક પ્રોગ્રામ ચલતા હૈ મિલને જૈસા લોગ, તો ઉસી સે યે બાત પહોંચાયા. અરે ભાઈ મેં 5th ક્લાસ વાલા સબ કુછ કર લેતા હું, આપ તો 10th-12th તક પહોંચે, આપ ક્યું નિરાશ હો રહે? આપકી પાસ બહુ સારે હુનર હૈ. મ્યુઝિક કા ક્ષેત્ર લે લો, પેઇન્ટિંગ કા લે લો, ખેલકૂદ કા લે લો, સંગીત કા લે લો, યા ફિર મેરી તરહ કોઈ ભી એક વેલશાર જૈસા હૈ યા લાઇન હૈ લેપડે એસા કુછ ભી પકડ લો, દુનિયા આપકો ઢૂંઢતે આયેંગે ભાઈ, ક્યું મરને જૈસે જરૂરી હૈ. ઓર લાઈફ મેં કભી એક વાત સોચ લેને કા, દેખો મેં યહાં ખડા હું, મેં યહાં ખડા હું, મેરી યે પરછાઈ હૈ મેરી પીછે હૈ, મેરી પરછાઈ હૈ ના મેરી પીછે પડ રહી હૈ. મેં કો પકડ લે જાઉંગા, આયેંગે મેરે હાથ મેં? નહીં.
जब जब मैं इनके पीछे जाऊँ आगे आगे भागते जाऊँगा, मगर मैं अपने खुद की दिशा घुमा लेता हूँ, आएंगे मेरे पीछे। बस आप अपनी दिशा घुमा लियो, अपना एक संकल्प कर लो, मुझे ये करना है, दुनिया का लोग ने दिनेश गोस्वामी जैसा भी आपके पीछे आ जाएगा। तो मतलब पढ़ना बहुत जरूरी है, पर साथ साथ हमें ये भी ज्ञान जरूरी होना चाहिए। लोग मुझे हंसते थे पहले, यार ये फाइव क्लास वाला, इसको चिड़िया का और छत्ता का छक पता नहीं है, वो क्या करेंगे। डिपार्टमेंट में बहुत सारी ऐसी चर्चा होती थी, मैंने बोला मैं कुछ भी करके करूँगा, काम करूँगा करूँगा। देखो इसका हर चीज़ का निचोड़ होता है। जिग्नेश गोहिल, मैं खाली एयरटेल का बिल भरने जाता था तो वहाँ मैं इसको कुछ फोटो धीरे धीरे धीरे, वो आज अपना वाइस चेयरमैन मिला। मेरा जो भी वर्क है, जो भी मैं करता हूँ बोलता हूँ, वो सब वो कर लेता है और पूरे वर्ल्ड में सब भेजता रहता है, 2-in-1। मेरे पास जितना अवॉर्ड है इतना अवॉर्ड उनके पास भी है। कुछ भी हो सकता है, कुछ भी कर सकते हैं। हम लोग कभी नाराज नहीं होना चाहिए, हमारा मन को कभी छोटा नहीं करना चाहिए। एक बार हंसेगा, दो बार हंसेगा, हंसने दो, आप लगे रहो। मैं चाहता हूँ कि अगर मेरे नाखून से अगर इस टेबल पे मैं हर रोज एक घंटा आके इसे घिसता रहूँगा ना, एक दिन लकड़ी ना टूट जाएगा नाखून से। अपने अंदर पावर होना चाहिए। तो आज देश नहीं पूरे विश्व के जो बड़े बड़े साइंटिस्ट है वो लोग यहाँ हमारे कोड़ीनार तक गुजरात में आते हैं। और दिनेश भाई ये क्या करना चाहिए, मैं एक सिंपोजी मैगज में आज छोटी छोटी बहुत बातों बताने वाला हूँ, शायद आपको दिमाग में लग जाए। तो वर्ल्ड सिंपोजियम था, पूरे 125 कंट्री के फॉरेनर लोग थे, हम गुजरात के दो ही थे, और इसको तो थोड़ी बहुत इंग्लिश आ जाती है, मेरे को तो बिल्कुल नहीं है। तो मैं 3 दिन रहा वर्क को अलग अलग, तो जैसे एक डब्बे में पत्थर डाल के गड़गड़ गड़गड़ बोला, तो इसी तरह वो फॉरेन वाले से बातें करता है। बाद में मेरा जब बारी आया तो मुझे एक फिल्म दिखानी थी, तो मैंने वही फिल्म 1,500 रुपये में बनाई थी, क्योंकि मेरे पास इतना पैसा ना था। तो वॉइस जिग्नेश भाई ने इंग्लिश में दी, म्यूजिक कंपोज मेरे दोस्त था, वो सब ने अलग अलग म्यूजिक से छोटे छोटे पीस काट के लगाए, कंपोज करिया, 10 रुपये के सीडी में डाल के हम लेके गया गोवा में, सीधा डे गोवा कला अकेडमी में, बहुत बड़ा ऑडिटोरियम है हिंदुस्तान का सबसे बड़ा, और वो 10 रुपये वाली सीडी है, वो उसको मैं रिलीज़ किए, तो सबसे फेमस मेरी हुई, और उसका नाम रखा गया वेलशार गोवा। ऑप्शन हुआ, वो लोगों बोला सब ने कुछ ना कुछ डोनर किया है, आप लोगों ने तो गुजरात से आए कुछ नहीं डोनेट किया है। अरे भाई हम ऑप्शन कर दे, ये सीडी जो भी खरीदेगा इसका जो भी पैसा है हम उनको डोनेट कर देंगे। तो ये सब हो सकता है भैया, हम कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। हमारी लाइफ को कभी पीछे हारना ना। मैं एक बार विलशार के अंदर जब एक बार एक टाइम्स नाउ की एक चैनल थी, उस पर एक मेरा डॉक्यूमेंट था अमेजिंग इंडियन, मैं आपको दिखाऊंगा, बहुत सारी मेरी छोटी छोटी फिल्में हैं, बहुत सारा मैंने वर्क किया है, और मेरा मटेरियल देखने जाओगे तो आप यहाँ जितने बच्चे बैठे हैं ना, इतना बच्चा कोई भी एक एक चीज़ पकड़ लेगा, मैम को अभी बताया तो सब PhD हो जाएगा, इतना मटेरियल है। तो मैंने ये सोचा कि मैं जितना भी कर रहा हूँ मुझे पूरा गूगल के ऊपर छोड़ना है, सबको ऐसे ही देना है फोटोग्राफी ये भी, ताकि कुछ भी कोई प्रॉपर्टी दिनेश गोस्वामी की नहीं, सब जो भी यूज़ करें उनकी। और पहली बार मैंने मैम रिसर्च पेपर WWF के माध्यम से मैंने एक गुजरात स्टेट का पूरा इंडिया का कोस्ट का स्टडी हुआ, तो गवर्नमेंट ने बोला यार दिनेश भाई अगर इसको पब्लिश करेगा WWF बोला तो 1,000 रुपीज़ की एक बुक बन जाएगा। अरे यार मेरे के दो बहुत ज़्यादा लोग हैं वो तो खरीद सकते हैं, मगर कुछ ऐसे बच्चे लोग हैं मरीन के वगैरह जो भी काम करे वो क्या करेगा। देखो मेरी प्रॉपर्टी है मुझे दे दो, मैंने गूगल पर लगा दिया, उनका सत्यानाश हो गया पूरा, क्योंकि एक भी बुक भेज रही पूरा गूगल पर पूरा लिंक आप भी खोल सकते हैं पूरा। अरे भाई मैंने काम किया, मैंने बच्चों को ले दिया है। तो आज हम जिस क्षेत्र में काम करते हैं वो एक ऐसा क्षेत्र है और हमें भी पता नहीं कि हम क्या कर रहे हैं। जब कभी कभी सभी जगह से आपको आश्वासन नहीं मिलेगा, अच्छी खुशी नहीं मिलेगा, कोई आपको शाबाशी देगा, कोई ऐसे भी लोग आ जाते हैं, आजकल बहुत खनन माफिया ये वगैरह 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 बहुत संघर्ष करना पड़ता है। कभी कभी घर में भी फैमिली प्रॉब्लम हो जाता था, बीबी बोले यार पूरा दिन जंगल की तरह घूमते रहो, बस जंगली आदमी बन गए हो, यही सुनना पड़ता था। पर हमने बोला कुछ नहीं, आज हम अपने फैमिली और जो भी है हमारे परिवार वह गर्व से के साथ कह सकते हैं कि वह ये जो एक आ रहा कल की बात बोलो, कल अपना ऑल इंडिया रेडियो पर एक मेरा प्रोग्राम था गिर और लाइन के ऊपर, तो मुझे वहाँ से कॉल रहा था बोले यार
ये जो दिनेश गोस्वामी बोल रहे हैं, इनका इनका बेटा है, इनका लड़का है, इनका घरवाला है, इनका पापा है, तो ये सब कुछ हो जाता है। और मुझे खुशी की बात यह है कि हम गांधीनगर में कर्णावती यूनिवर्सिटी में ग्रीन मेंटर अवार्ड के लिए गए थे, मुझे बुलाया था, मैं अभी भी बात कर रहा था, तो मतलब पेशलिस्ट मुझे अवार्ड देने के लिए बुलाया था, तो प्रोग्राम में अवार्ड देना ही भूल गया, मगर मेरे को सबसे बड़ा अवार्ड मैम मिल गया, ताकि आपको सबको मौका मिलने का मौका दे दिया, यही अवार्ड होता है। यही हमारा अवार्ड है, अगर हमारे अंदर से निकले हुए दो बात अगर किसी के दिमाग में घुस गई, जैसे माइक ने हमें चिंगारी दी थी, और आज खुद माइक पांडे बोलते हैं कि नहीं दिनेश, मैंने तो खाली एक छोटी सी चिंगारी लगाई थी कि मैं तो एक डॉक्यूमेंट कर रहा था अपना पैसा कमाने के लिए, एक अवार्ड पाने के लिए, और मुझे तो ऑस्कर अवार्ड मिल चुका है इस फील्ड के बारे में। मगर आपने जो एक मछुआरा एक व्हील शार्क मछली मार के 2.5 लाख रुपया उस टाइम कमाता था 97 में, आपका बिजनेस है, आपका धंधा है, आप उसको बोलोगे कि ये भाई आछे ये मारना बंद कर दो, कर देंगे? कोई नहीं करेगा, वो तो आपको जान से मार देंगे क्योंकि तो अनपढ़ लोग है। पर ना, मैंने ठान ली कि मैं कुछ भी करके करूंगा। लोक संपर्क यात्रा लगातार दीव से द्वारका तक हमारा करीबन 300 किलोमीटर का एरिया पूरा घूमते रहा, सबको लोक संपर्क करते, लोगों को समझाते रहा, स्कूल बच्चे एजुकेशन ये वगैरह वगैरह। 2001 से गवर्नमेंट ने भी, देखो कभी कभी भगवान भी सपोर्ट कर देता है, डिपार्टमेंट भी सपोर्ट करता है, 2001 में उसने गवर्नमेंट ने जीआर निकाल दिया कि अगर समुद्र से अगर मछली ये पूरी मरती जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, तो आने वाले दिनों में जो समुद्र में जितने जहाज वगैरह में से ऑयली वगैरह जो होता है गिरता है वो प्रदूषित हो जाएगा, और ये कार्बन है उनको सूखने का काम ये वेलशा कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट भी सोचा कि भाई इनको बैन लगा दिया, मगर बैन लगा दिया हुआ ये बैन तो लगा दिया, मारना है कि नहीं मारना है वो फिशरमैन को तय करना था, पर जो फिशरमैन कम्युनिटी अपनी खुद की दूसरी फिश मारने के लिए नेट लगाते थे उसमें व्हेल शार्क फंस जाती थी और नेट पूरा सत्यानाश कर देती थी, क्योंकि व्हेल शार्क देखा ना, आपको दिखाऊंगा मैं, करीबन 50 फीट तक रेस्क्यू किया है मैंने, 50 फीट 15 टन वेट, जिनका वेट होता है 15 टन 50 फीट लंबी, और अभी 34 फीट की बोट में जाके अभी किनारे से 50-60-70 किलोमीटर डीप सी में, और एक अगर पूछड़ा मारेगा ना तो मुझे लगता है कि आपके आंगन में अगर आपकी जो लग्जरी बस पड़ी है ना तो उनको भी पलटा के फेंक दे। ना कुछ पता था ना कुछ, कैसे रेस्क्यू करना, फर्स्ट रेस्क्यू किया वही कैची और चप्पू से पानी में जाके व्हेल शार्क के ऊपर बैठ के पूरा नेट काट के करता गया, और फिर फिशरमैन को भी 25,000 गवर्नमेंट इनका जो भुगतान था नेट का वो भी देना स्टार्ट कर दिया, और आज तक यही काम करते करते 527 जिसमें हम प्रेजेंट है, हाजिर है, इतना रिकॉर्ड ब्रेक हो चुका है ना, वो वर्ल्ड रिकॉर्ड हो चुका है, लिम्का बुक गिनीज बुक ये सब तोड़ दिया है। सिस्टम यही है, हो सकता है आज खुद माइक पांडे बोल रहा है कि यार गुजरात के अंदर, और इसको क्या किया गया, दिक्री का विरुद्ध दिया गया वाली, देखो बहुत सारे काम ऐसे होते हैं समझा से नहीं मिलेगा तो हम धर्म के साथ जुड़ देना है, तो इनको बेटी बनाया गया, तो ऑस्ट्रेलिया से माइग्रेशन करने के करके गुजरात में आते हैं अपने बच्चे को जन्म देने के लिए, तो एक बेटी फर्स्ट डिलीवरी अपना पापा के घर जाती है ना, तो यही इनको समझाया गया कि भाई देखो अपना मावतर के पास वो अपने बच्चे को जन्म देना आता है, और क्या एक बाप उनकी बेटी को मार देंगे? और ये टॉर्क फिशरमैन कम्युनिटी में गया और उसने बोला नहीं, एक डिग्री को हम नहीं मानेंगे, मारेंगे उनको, आज से हम वाहली, तो व्हेल शार्क का ऑफिशियली नाम गवर्नमेंट के माध्यम से उसको वाहली डिग्री का नाम से जाना गया जाता है, और वाहली का और बचाने वाला जो इनका भाई होता है, तो गुजरात गवर्नमेंट ने वाहली वीरा अवार्ड घोषित किया, अभी तक 7 अवार्ड वाहली वीरा अवार्ड, एक भैया जो अपनी बहन को बचाते हैं, इनका 7 अवार्ड तो मात्र व्हेल शार्क का मिल चुका है। तो ये ऐसा एक सिस्टम है, बस बाद में तो व्हेल शार्क हो या लायन हो या लेपर्ड हो, कोकोडाइल हो या कोई भी एक छोटी सी चिड़िया से लेके व्हेल मछली तक, इस संसार के सबसे बड़ी सी कोई एनिमल है तो व्हेल मछली है, ये सबको बचाते गया, और इतना मटेरियल हो गया, मैगजीन पेपर टीवी न्यूज़ आते, इतना मटेरियल हो गया कि हम लोग अब आजकल कन्फ्यूज है
हमने अभी एक एक अवॉर्ड के लिए बोला कि भाई इसको सबको वो करके आप एक अच्छा सा फाइल बनाए, बोले दिनेश भाई इतनी बड़ी फाइल तो बन जाएगा, वो भी कुछ अच्छे अच्छे मैटर लेंगे तो भी। तो मतलब बस काम करते गए, अवॉर्ड मिलते गए, बस यही हमारा काम चलता रहा। और अलग अलग देश में भी, ऑस्ट्रेलिया में भी पता चल गया कि गुजरात में कोई ऐसा बंदा काम कर रहा है, तो देश विदेश से जाके काफ़ी सारे जो अभी आप जैसे अभी यूनिवर्सिटी और कॉलेज में जो पढ़ते हैं लोग, वो ये हमारे यहाँ MHW के लिए आ जाते हैं, फिर प्लेसमेंट के लिए आते हैं, सोशल वर्क के लिए, इंजीनियरिंग डिग्री में जो जाते हैं, तो कुछ प्रोजेक्ट के लिए भी आ जाता है। तो ये सब काम हमने स्टार्ट कर दिया। और पूरे इंडिया में 144 ऐसे NGO है ऑफिशियली, इनको मान्यता है। मैं गुजरात में 6 है, उसमें एक मेरी है। एक बच्चे का भी मैं खाना का भी या 5 पैसा आना वो भी नहीं लेते हैं, सब आए, हम जो खाते हैं उनको खिलाते हैं। नीचे मेरा हाउस है, ऊपर मेरा गेस्ट रूम है, वहाँ पर लड़कियाँ लोग आती तो मेरे घर पे रहती, नहीं तो पास में बहुत अंबुजा का बहुत बड़ा प्लांट है, वहाँ हम लोग को रखते हैं, बच्चे लोग आ जाते हैं। तो मतलब सब कुछ कर सकते हैं हमने। मैंने बताया कि कुछ 56 पेपर मेरा USA में पब्लिश हुआ है, और उसके पीछे स्कूली बच्चों का ही हाथ है, भाई आ जाओ आप हमारे साथ मिल के काम करो। हमने पहला स्टडी करवाया था तो 2 उसमें PhD था, तो वो कोई ने बताया कि भाई आप 5 क्लास है, ये इतना इनके पास क्वालिफिकेशन नहीं है, मतलब ये नहीं कर सके, इसमें PhD वाला चाहिए। अरे भाई कोई बात नहीं, हम 2 PhD वालों को बोल आपना सैलरी कितना लगेगा भाई, तो बोला 15,000। दिनेश भाई आपके पास काम करने का मौका है, मुझे सीखने मिलेगा, खाली महीने का 15,000 देना। हमने पूरा गुजरात का 1600 किलोमीटर पैदल चल के पूरा स्टडी किया। मतलब भाई तुमने हमारे साथ किया तो तुम्हारा फर्स्ट नाम होना है। नहीं दिनेश भाई, बोला तुम्हारा फर्स्ट, सेकंड जिग्नेश, फिर मेरा और फिर इनका। तो आज अगर आप कुछ करने वाले हो गए तो आपको सपोर्ट करने वाले भी बहुत सारे। हमारे गुजराती में कहावत है, बाढ़ होती है ना, बाढ़ यानी कि झाड़ी, उसमें अगर बेल चढ़ेगा ना, बाढ़ वगैरह बेलो न चढ़े, हाँ बाढ़ वगैरह बेलो न चढ़े, गुजराती समझाई से बताना है। ऐसे के अगर किसी का भी सपोर्ट नहीं है, देखो ऊपर यहाँ तक आना है तो यहाँ पर दादर होना है, सीढ़ी होना, इनके अलावा यहाँ नहीं पहुँच सकते, नहीं तो गिरने का आसान चीज़ है। तो इसी तरह आप अगर कुछ करेंगे तो आपको सपोर्ट करने वाले इतने सारे लोग हैं। आप जैसे मैम ने यहाँ आके मुझे मोटिवेट किया, यहाँ आपको मिलाया, तो ऐसे बहुत सारे यहाँ पर हिंदुस्तान में लोग हैं कि अगर हम अगर कुछ करना चाहें तो आपको सपोर्ट करने वाले भी बहुत सारे हैं। और दूसरा मैं आपको एक बात मैं इसलिए कहना चाहता हूँ, मैं हर स्कूल में कहता हूँ इसलिए, आप सब लोग अच्छे घराने से होंगे, अच्छे परिवार होंगे, मगर कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे कि इनके मदर फादर छोटे छोटे काम करते हैं। कोई सबके पास आता है, ऐसा नहीं होता है। मेरा मदर फादर भी था, वो भी जो प्लाश होता है ना, खाखरा बोलते हैं, जो पड़िया बोला खाना का बर्तन बनाते थे, तो वो पूरा दिन पर खेत में या जंगल में जाके वो लेके आते थे, फिर बना के 5 रुपये में 100 वो बना के बेचते थे। कोडिनार तक करीबन 30 किलोमीटर पैदल चल के आके 100 बना के देते थे, उसमें 5 रुपये मिलता था। तो इसी से यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो इसी में भी कोई ऐसा बच्चा होगा, मैं मेरे एक लाइव बात थी इसलिए मैं आपको ये कहना चाहूँगा, मैं 2 मिनट ज़्यादा लूँगा, पर मैं एक दिन अपने दोस्त वकील था उनके ऑफिस में मैं बैठा था, तब एक खेडूत आया, तो वकील ने बोला भैया 4 दिन से आपको फोन लगा रहा हूँ, आप कहाँ हैं? बोला आपने खेत में जो इलेक्ट्रिसिटी का जो कनेक्शन है ना गलत लिया था, मतलब चोरी चुपके से लिया था, इनकी FIR हो चुकी है, अगर 3 दिन के अंदर 22,000 रुपये जो डन है वो आप भरपाई करोगे तो कल पुलिस स्टेशन में आपको कस्टडी में डाल देंगे। तो मैं देखता, मैं तो शांत बैठा था, तो वो बूढ़ा बापा था, वो बोलता था अरे वकील साहब पैसा तो था, मगर मेरी बेटी है ना राजकोट पढ़ रही है, और स्कूल में से भी बार बार फोन आ रहा है, इनकी भी फीस मैंने नहीं भरी है, तो इस बार मैं 20,000 रुपये भेजने वाला हूँ, अगर वो नहीं भरूँगा ना तो इनकी लाइफ ख़राब हो जाएगा साहब। तो वकील ने कहा तो कोई बात नहीं, उनको भर, तू जेल में जा। तो बूढ़ा बोलता है साहब ऐसा है तो मैं जेल में जाऊँगा मगर अभी आपको पैसा भर दूँगा तो मैं इनको नहीं भर पाऊंगा। देखो एक बाप ने कभी पुलिस स्टेशन के चीड़ी नहीं देखे, कचहरी का दरवाजा नहीं देखा, वो अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए पुलिस स्टेशन में जाने के लिए तैयार हो जाता है। मैम तो मैं आपको यही रिक्वेस्ट करता हूँ, कुछ बच्चे ऐसे, सबको अच्छा नहीं है, मगर कोई माँ बाप ये भी मेरा बेटा पढ़ेगा अच्छी डिग्री ले गए, तो मैं आप सबको यही भी रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप माँ बाप आपके ऊपर पूरा जिम्मेदारी दिया तो आप
अच्छी तरह पढ़िए और आपको अच्छी स्कूल मिली है, इनका जो सपना है ना चकनाचूर मत करिए प्लीज़। काफ़ी बच्चे को मैं देखता हूँ स्कूल जाते हैं तो गार्डन में घूमते रहते हैं ये इधर उधर, ऐसा मत करिए प्लीज़। आपके पास मौका है, अभी हम नहीं पढ़ पाए मगर आपके पास ये समय है, आप पढ़ी ले ताकि आप आने वाले टाइम में आपके माँ बाप देखो मैंने मेरे बेटे के लिए इतनी मेहनत की थी और आज मेरा बेटा एक अच्छी पोस्ट पे, उनको भी अच्छा लगेगा, तभी आपका उनका माँ बाप का सपना आप पूरा कर पाओगे। दूसरा, कभी आप वेस्ट टाइम है आपके पास ऐसा कोई टाइम तो पढ़ने के अलावा जो भी टाइम है उसी में जो अपना वेस्ट टाइम है वो कोई ऐसी जगह पर लगाइए। सबको डिग्री नहीं मिल गया मगर वो जो अपने कुछ नया कर रहे उसी माध्यम से भी आप बहुत आगे जा सकते हैं। हमारे यहाँ पर 4-5 बच्चे थे, वो काफ़ी टाइम से मेरे साथ वॉलंटियर करके जुड़े थे, उनको बहुत इंटरेस्ट था तो हमारे माध्यम से, क्योंकि डिपार्टमेंट ने हम लोग को काफ़ी सारा सिंबल दे रखा है, एक्चुअली वाइल्ड लाइफ वार्डन का है, मैं और जिग्नेश दोनों मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो के मेंबर्स है पूरे दिल्ली मिनिस्ट्री के, तो हमारी भी जान पहचान से हमारे वॉलंटियर सर हमने कितना सालों से बच्चे लोग हमारे साथ जुड़ के काम कर रहे हैं, आज सभी अच्छे जॉब पर है, फॉरेस्ट में है कोई अच्छी जैसी, गुजरात इकोलॉजिकल कमीशन में है, तो ये सब कुछ कर सकते हैं। तो हमारा लाइफ में मात्र यही पढ़ाई ठीक है, इनके अलावा भी जो भी कुछ भी कर सकते हैं वो भी एक्टिवेट करना चाहिए ताकि हमें कोई क्षेत्र में अगर जाने का मौका मिला और उसी का भी हमारे पास ज्ञान होना चाहिए। मैम ने बहुत अच्छा ये आयोजन है कि एक पर्यावरण का मंच करने से क्या, एक आजकल तो इंजीनियरिंग डिग्री में जाते तो 100% पर्यावरण का सब्जेक्ट होना ही चाहिए आपको, और सबको जरूरी है क्योंकि आने वाले जनरेशन में सब लोग बोलते हैं ना ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगा नहीं ये हो जाएगा, अरे अब कब से हो रही है ये सब कुछ, हम सिर्फ बातें करते हैं। अभी गांधीनगर में एक मीटिंग था तो बोला है सोशल फॉरेस्ट्री के माध्यम से हर साल लाखों पेड़ लगाया जाता है, मतलब प्लांटेशन किया जाता है और पब्लिक में बांटा जाता है, मगर हम देखते हैं तो आज भी हमारे पास 22% फॉरेस्ट है क्योंकि अच्छे हमें अच्छी तरह जीना है तो 33% हमारे पास होना चाहिए, और गुजरात में तो हमारे 22% है, सॉरी पूरे इंडिया में 11% है, गुजरात में 20% है क्योंकि हम लोग पेड़ काटते। आज देखो कभी कभी आइस गिर जाता है, कभी कभी इतना सारा धूप लगता है, ये सब क्या है, एक ग्लोबल वार्मिंग है। हम लोग जितना भी बातें करते हैं उसमें से अगर 1% भी अमलवारी में ले ले तो मुझे लगता है महात्मा जी ने बताया, मोदी जी ने बताया कि हमको स्वच्छ भारत बनाना है, आप बता सकते हैं पूरे देश को साफ करने तो कितना टाइम लगेगा, कितना समय लगेगा बताएंगे कोई, 1 साल, 2 साल, 6 महीना, 3 महीना, 2 महीना। मैं तो ये बोल रहा हूं कि अगर हमें देश को पूरा साफ करना तो 1 घंटा भी नहीं ले सकता, 1 घंटा। मैं मेरा खुद का घर साफ कर लूंगा, आंगन साफ कर लूंगा, ये साहब इनका घर का आंगन साफ कर लेगा, मैम इनका कर लेगा, ऐसी तरह पूरा गांव साफ हो जाएगा, शहर साफ हो जाए, जिला, डिस्ट्रिक्ट और पूरा देश साफ हो सकता है, मगर हम सिर्फ खाली बातें करते हैं, फोटो खिंचाते हैं, बोलते हैं दूसरे दिन नहीं है। अगर हमको आने वाले जनरेशन के लिए कुछ करना है, कुछ रखना है तो हमें ऐसा कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो हम चले जाएंगे, बाद में बोले थे कि यार ये हमारे लिए कुछ भी छोड़ के नहीं गए लोग, जैसे हम आजकल डायनासोर देखते हैं बड़े बड़े पार्क में जाकर डायनासोर के, देखो एक समय में ऐसा डायनासोर था, काफ़ी सारे बर्ड्स है, काफ़ी सारे ऐसे बर्ड्स थे हमारे बीच में से लुप्त हो गए, काफ़ी सारे एनिमल भी लुप्त हो जा रहे हैं। हम चाहते हैं कि हम सबको साथ लेके चले। इस श्रावण मास का दूसरा दिन है, मैं खुद गोस्वामी हूँ, मेरा रिलेटिव सब सोमनाथ जी के पुजारी है, एक समय मेरे 2-3 पीढ़ी वो भी पुजारी थे, मगर हम वो ये सब में क्योंकि हम तो लाइव भगवान को मानते हैं, ये सब जितना जिंदा है ना वही हमारे भगवान है। आप लोग ने शिवजी मंदिर कितना लोगों ने देखा, शिवजी मंदिर देखा कभी, शिवजी मंदिर देखा सबने, भगवान शंकर के मंदिर में गए, बिल्कुल क्या देखा आपने। हम मंदिर में क्यों जाते हैं, मन की आस्था के लिए, मन को शांति मिलते, मैं अगर एक बात देखिए अंदर खास जाके देखने वाली भी चीजें, आप अंदर पहले एंटर दाओगे तो पहले आएगा नंदी, उसके बाद आएगा कछुआ, साइड में गणपति जी, इनके पास चूहा उंदर, ये साइड कार्तिक जी,
इनका व्हीकल है मोर, पीकॉक बोलते हैं ना मोर, फिर थोड़ा अंदर जाओगे तो शिवजी महाराज, इनके गले में स्नेक, पास में फ्लावर पत्ते, ये साइड में माँ भगवती, इनका व्हीकल क्या है, वाघ है ना। चुआर, चुआ और स्नेक को कभी जमता है? स्नेक का पेशल खोरा कौन है? चुआ है, चुआ है ना। और पिकॉक का पेशल खोरा क्या है? सांप है। वाघ का पेशल खोरा क्या है? नंदी है, गाय, गाय भैंस जो भी बोलते हैं ना, नंदी। कछुआ का पेशल खोरा क्या है? फ्लावर वगैरह है। सब एक दूसरे को खाने वाले हैं, सब एक दूसरे को खाने वाले हैं, फिर भी एक छोटे से मंदिर में एक साथ मिलजुल के रहते हैं। तो शायद हम ये आपको बताना चाहते कि इतनी विशाल हमारी पृथ्वी है, यहाँ सबको जीने का अधिकार है। हम क्यों हमारे खुद के स्वार्थ के लिए दूसरों को काट देते, मार देते हैं? ये दिखाने के लिए मंदिर, हमारा तो ये देश कृष्ण का देश था, गौधन, गौधन गाय, गाय है ना। हमारा पहले चाणक्य की नीति ये थी, बोलते थे कि हमारा पेशल धन गौधन था, आज हमारा पेशल धन पैसा हो गया, गौधन। खुले रोड में जहाँ जाओ वहाँ पूरे घूम रही है, प्लास्टिक खा रही है। मेरी गौशाला भी है, मंथ में करीबन 30-35 गाय ऐसी आती है कि इनके पेट से करीबन 20-30 किलो प्लास्टिक निकलते। आप जो भी बबला बबली वगैरह जो भी खाते हैं ना, पकौड़े पे आते हैं, इनकी चटनी वगैरह खट्टे मीठे, और जब डाल देते हैं ना जहाँ कचरा पेटी में, प्लीज़ आप ऐसा करिए, जितना कर सकते हैं ऐसा, जब कोई सामान आए तो वो खाली पानी डाल के इसको निचोड़ कर दिए और प्लास्टिक, जो प्लास्टिक वेस्ट है उसमें दे भेज दीजिए। आप जहाँ भी खा के डाल देते हैं, लारी गल्ले वाला तो को पैसा कमाना है, दूसरे के क्या होने वाला। हम सिर्फ अपना नहीं सोच, हम दूसरा का जिस दिन सोचने लग जाएगा ना, मुझे लगता है कि हमारा देश कभी पीछे नहीं रहेगा। मैम हमें अपना नहीं सोचना है, दूसरा का भी सोचना पड़ेगा। ऐसी काफ़ी सारे हम लोग बात है हमारे पास, हमको जब मौका मिलेगा तब आपको आके बताएंगे। पर फिर से एक बार आपको बोलता हूँ कि एक बार मैम को मैंने बताया, गुजरात में आइए, बहुत बड़ा तो नहीं है हमारा, मतलब मेरा एरिया जो है बहुत विशाल है, पर मैं, मेरा एरिया और मेरा घर जो भी है स्टूडियो है छोटा सा है, मगर इसकी जगह अंदर, दिल की जगह बहुत है। आप जब भी आना चाहे, आप खाली गूगल में जाके दिनेश गोस्वामी कोडिनार, दिनेश गोस्वामी कोडिनार करिए, या दिनेश गोस्वामी लाइन लिखे, दिनेश गोस्वामी लेपड़ लिखे, वेलशार लिखे, टटल लिखे, जो भी लिखना चाहे लिखिए, सब आपके सामने आ जाएगा। आजकल तो मैम गवर्नमेंट और ये सब गूगल वाले ने इतना अच्छा बना दिया है, तो खाली बहुत सारी ये जी एजेंसी है कि उसने बेसिकली एड्रेस नंबर ये सब अपने आप मेरे से सामने मुका है अपना, क्या एकदम बोलता है, मेरे को तो नाम नहीं आता इनका, कि भाई उसमें आप बोले कि इनका कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए, इनका ईमेल एड्रेस चाहिए, तो ये सब कुछ दे देता है। तो देखो आज हमारे जैसे अनपढ़ लिखे लोगों के लिए भी गूगल इतना माध्यम बना है, इतना टेक्नोलॉजी। आज मैं भी मेरे मोबाइल में वॉइस मैसेज में जाके पूना में ये जगह जाना है ये सब बोल दो तो सामने आ जाता है। तो भगवान भी अपनों को सपोर्ट कर रहा है, टेक्नोलॉजी सपोर्ट कर रही है। तो बस हमें सिर्फ काम की शुरुआत करनी है, आरंभ करना है, बाकी सपोर्ट करने वाले दिनेश भाई जैसा ही या मैम जैसे लोग हैं आपकी पीछे सपोर्ट करते रहेंगे। और जिस दिन हम कुछ अच्छा करके जाएंगे तब आप चिंता मत करिए, देश का प्राइम मिनिस्टर भी है ना पीएम मोदी जी, भी नाम से जानेगा, विश्व के लोग भी आपको नाम से जानेगा। हमारे पहले ऐसा था, बहुत कहते थे कि भाई ऐसा राज्यपाल अवार्ड या सीएम अवार्ड लेना है तो इनके लिए बहुत बड़ी दिक्कत है। मैं बोला तो मैंने कभी किसी को अप्लाई नहीं किया कि मुझे ये अवार्ड चाहिए ये चाहिए। तो गिर सोमनाथ डिस्ट्रिक्ट पहले बना तो फर्स्ट देखा वो लोगों ने गूगल में सब, क्योंकि तो कलेक्टर साहब ने बोला भाई ये मैं यहाँ इतना साल से हूँ और इतना इतना डेटा देखता हूँ, और तो माहिती विभाग ने देखा कि आज माहिती विभाग जो है ना, क्योंकि आप कोई भी अच्छा काम करते हैं तो माहिती डिपार्टमेंट इनका आपका डेटा कलेक्ट करते रहते हैं पेपर कॉपी वगैरह वगैरह, तो क्या सबसे ज़्यादा करीबन 20 किलो से भी ज़्यादा पेपर कॉपी मेरे पास है ना, प्रकृति नेचर क्लब जिग्नेश गोहल और दिनेश गोस्वामी के नाम से पड़ी है। तो इस बार अवार्ड का हक तो यही होना चाहिए। तो पारदर्शी अवार्ड खुद हमें पता भी नहीं था, और खूब फोन आया कलेक्टर ऑफिस में कि दिनेश भाई आप आ जाइए, आपका अवार्ड फाइनल हो चुका है और इस बार सबसे बड़ा अवार्ड आपको दिया जाता है। तो मतलब अवार्ड है हमारे प्रोत्साहन के लिए है, हमारा जो उच्चा कभी मैम को हमें बताया कि कभी कभी कुछ लोग ऐसे भी हो जाते हैं, सभी लोग आपको अच्छा कहेंगे ना, सब लोग अच्छा कहते रहेंगे तो आए मेरा तो सब लोग अच्छे बोल, दो तीन लोग अपना बुरा भी बोलने वाला चाहिए, जब तो आपको कंट्रोल में रहना पड़ेगा,
बराबर, ये बुरा करूँगे तो ये है ना पकड़ेगा, बराबर। तो कभी कभी नाराज भी हो जाते हैं, तब कोई आके, यार दिनेश तुम बहुत अच्छा काम करे, मैं कल तुम्हारा टीवी में, इंडिया टीवी में प्रोग्राम देखा यार, बहुत अच्छा लगा। तो अपने आप साली बैटरी पर वापस स्टार्ट हो जाते हैं सुबह से, फिर काम लग जाता है। यही अपना लाइफ है, जिंदगी में कभी हारो मत, कुछ ना कुछ करते रहो। उसी के साथ फिर से आप सबको खूब खूब बधाई हो, खूब पढ़िए, खूब लिखिए, खूब आगे जाइए, और जब चाहे तब गुजरात में आइए। मेरा नंबर है 9898515362। दिनेश गोस्वामी, एक कॉल करने से मैं कहीं भी होगा, मेरे वॉलंटियर से लेके, मेरे फॉरेस्ट स्टाफ से लेके, सब कुछ आपको सपोर्ट करेंगे। मैंने तो मैम को बोला है कि एक बार नेचर एजुकेशन में आइए। मेरे गुजरात में 6 नेचर एजुकेशन चलती है कि हम लोग जहाँ ये बिजली भी नहीं है, ना मोबाइल भी रखने देते, रिवर में नहाओ, खुद खाना बनाओ, खुद खाओ, टेंट में सो, रिवर में जाओ, हिंचका खाओ, और 3 दिन का ऐसा एंजॉय करिए कि आप सब कुछ भूल जाओ। तो बस जिस दिन आप कुदरत के साथ आपका लगाव हो जाएगा ना, तब कुदरत आपको ऐसा मेंटेन करेगा कि आप, मैम ने बताया, बोला दिनेश भाई कैसा लगा होटल में? देखो भाई, हम तो जंगली आदमी है, मट्टी में सोने वाले आदमी है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। हमारी लाइफ में 3 चीज़ें, चाल से, भाव से, मजा आवसे। चाल से, भाव से, मजा आवसे, बस ये 3 चीज़ किसी को भी आप बोल देंगे तो क्लियर हो जाता है। तो फिर से आपको खूब खूब बधाई, और मैं मैम का और इन मैनेजमेंट का और सबका और स्कूल मैनेजमेंट का मैं खूब आभारी हूँ कि मुझे यहाँ आने का मौका दिया। और मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं अंतिम श्वास तक मेरा ये काम होता रहेगा, फिर पता नहीं क्या होगा, नहीं होगा, मुझे पता नहीं है, पर जब तक मैं हूँ तब तक ये होता रहेगा। थैंक यू।